हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विरंची और आज हम बात करने वाले हैं Realme XT का रीब्रांडेड वर्जन Realme X2 के बारे में, जो आज चाइना में लॉन्च हुआ है। तो दोस्तों आइए हम इस फ़ोन को अनबॉक्सिंग करते हैं और जानते हैं इस फ़ोन के डिटेल्स। हाँ दोस्तों, मैं आप सबको बताता दूँ, इस फ़ोन के अंदर बहुत ही अच्छी खासी स्पेसिफिकेशन होने वाला है। तो दोस्तों इस फ़ोन को सबसे पहले काट के निकालते हैं और जानते हैं इस फ़ोन के अंदर क्या क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, कितनी वाट की चार्जर होने वाला है, कौन सा डाटा केबल होने वाला है और दोस्तों फ़ोन के अंदर कौन सा प्रोसेसर होने वाला है, कैसा कैमरा रिजल्ट होने वाला है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को देखते रहिए दोस्तों। यहाँ पे धीरे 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 इस फ़ोन को निकालते हैं और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हम इस फ़ोन को अनबॉक्सिंग कर दिए हैं। सबसे पहले इस फ़ोन की बॉक्स के ऊपर Realme का कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह है जिसको हम साइड में रख देते हैं। तो साथ बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है DVU केस, जो कि अच्छी क्वालिटी का है। और दोस्तों मैं एक बात बता दूं, इसमें स्नैपड्रैगन 730G देखने को मिलता है, जो कि स्नैपड्रैगन 712 से बहुत अच्छा है। और RAM के बात करें तो यहाँ पर देखने को मिल जाता है 6GB और 8GB की RAM, जो कि काफ़ी अच्छा है। और एंड्रॉयड 9.5 का वर्जन। और चार्जर की बात करें तो यहाँ पर देखने को मिल जाता है VOOC 4.0 फास्ट चार्जर, जो कि 30 वाट का है। इसको साइड में रखते हैं और यहाँ पर बात करते हैं केबल की, जो टाइप C का है। और मैं एक बात बता दूँ, इस फ़ोन के अंदर वर्जन की तो 9.5 का वर्जन लेटेस्ट होने वाला है। दोस्तों इसमें सिम का टूल देखने को मिल जाता है और 3.5 mm का ऑडियो जैक देखने को मिलता है। यहाँ पर बॉक्स के अंदर सब कुछ रख देते हैं और बॉक्स को साइड में रख देते हैं। बात करें इस फ़ोन के बारे में तो यहाँ पर आपको 4.5 इंच का फुल HD एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। और बैक साइड के बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है वाइट और ब्लू कलर का ग्लास बॉडी, जो कि देखने को प्रीमियम लुक देता है। कैमरा की बात करूँ तो यहाँ पर क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और फ्रंट में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी फास्ट है। सिम के बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है डेडिकेटेड सिम स्लॉट, जो कि मैं मानता हूँ काफ़ी अच्छा है। दोस्तों यहाँ पर आपको 4000 mAh की बैटरी देखने को मिलता है, जो कि VOOC 4.0 फास्ट चार्जर के साथ आता है। यहाँ पर बात करें दोस्तों फ्रंट कैमरा की, जो कि 32 मेगापिक्सल की होने वाला है। और दोस्तों इस फ़ोन की वेट के बारे में बात करें तो यहाँ पर 158.7 मिलीमीटर का होने वाला। तो और हाँ दोस्तों यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 9.5 का वर्जन देखने को मिलता है। बात करें लॉन्च की तो अक्टूबर महीने तक आपको देखने को मिल जाएगा इंडियन मार्केट में। दोस्तों सबसे पहले फ्लिपकार्ट और अमेजन में आपको देखने को मिल जाएगा। प्राइस उसकी 15,999 होने वाला है दोस्तों। और 4 कैमरा मिल जाता है। पहला वाला 64 एम्पियर प्लस दूसरा 8 एम्पियर और तीसरा 2 एम्पियर और चौथा 2 एम्पियर होने वाला है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, और LED लाइट मिल जाता है दोस्तों। मैं आगे चैनल के ऊपर मोबाइल अनबॉक्सिंग और रिव्यू ऐसा वीडियो लाता रहूँगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने यूट्यूबर दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मैं मिलता हूँ आपके साथ अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच, गुड बाय।